वॉइस मैसेज की आवाज नहीं आ रही है। गाइज, अगर आप व्हाट्सएप पर आए हुए वॉइस मैसेज को सुनना चाहते हैं लेकिन आपके फोन में जो व्हाट्सएप पर आया हुआ वॉइस मैसेज है उसकी आवाज नहीं आ रही है, तो इसका सोल्यूशन क्या है, कैसे इस प्रॉब्लम को फिक्स करते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। गाइज, अगर आपके व्हाट्सएप पर कोई वॉइस मैसेज आता है और वॉइस मैसेज अगर आप प्ले करते हैं तो उस वॉइस मैसेज का आवाज नहीं आ रहा है, अगर ये प्रॉब्लम आपके पास आ रहा है, जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे पास एक वॉइस मैसेज आया है, अगर हम इस मैसेज को प्ले करते हैं तो आपने देखा हमने मैसेज को प्ले कर दिया है लेकिन इसका आवाज नहीं आ रहा है। तो गाइस, इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको व्हाट्सएप ऐप से बाहर आना है और इसका मैं आपको कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाला हूं, जिसके बाद गाइस आपको ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगा। सबसे पहले गाइस आप क्या करेंगे, अपने फोन की सेटिंग में जाएंगे। अपने फोन की सेटिंग को ओपन कर रखा था तो मैं यहाँ से बैक करने के बाद फिर से अपनी सेटिंग को ओपन करता हूँ। और जब आप फर्स्ट टाइम सेटिंग को ओपन करते हैं तो इस तरह से आपके फोन में आपकी सभी सेटिंग दिखाई देती है। आप यहाँ पर एप्स पर टच करने के बाद एक फीचर आपको ढूंढना है, जिस फीचर का नाम है ऐप मैनेजमेंट, या फिर ऐप के नाम से भी ये हो सकता है। उसके बाद गाइस आप यहाँ पर सर्च करेंगे व्हाट्सएप और व्हाट्सएप आ जाएगा। आप यहाँ पर टच करेंगे तो गाइज आपको यहाँ पर एक सेटिंग करनी है, आपको यहाँ पर स्टोरेज यूसेज पर टच करना है। उससे पहले आपको यहाँ से बैक करने के बाद फोर्स स्टॉप पर टच करना है और फिर आप यहाँ पर स्टोरेज यूसेज पर टच करेंगे। लेकिन फोर्स स्टॉप पर टच करने से होता क्या है, आपका जो व्हाट्सएप है वो बिल्कुल स्टॉप हो जाता है, बिल्कुल रुक जाता है। इस दौरान आपका व्हाट्सएप कोई भी एक्टिविटी तब तक नहीं करेगा जब तक आप व्हाट्सएप को फिर से ओपन नहीं करेंगे। हालांकि अगर व्हाट्सएप पर कोई मैसेज भेजेगा, जैसे कि मैं यहाँ पर मैसेज आपको भेजकर दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पर व्हाट्सएप के द्वारा मैसेज सेंड किया है। तो गाइज आपने देखा यहाँ पर हमने मैसेज सेंड कर दिया है लेकिन व्हाट्सएप पर अभी नहीं आया है, क्योंकि व्हाट्सएप इस वक्त पूरी तरह से बंद है। अब ये व्हाट्सएप कब तक बंद रहेगा, व्हाट्सएप आपका तब तक बंद रहेगा जब तक आप खुद से इसे ओपन नहीं करेंगे। गाइज आप देख सकते हैं हमारे पूरे फोन का इंटरनेट वर्क कर रहा है लेकिन हमारा जो व्हाट्सएप है वो बिल्कुल क्लोज है, बिल्कुल स्टॉप है और सामने वाले को भी केवल सिंगल टिक दिखा रहा है। अगर हम व्हाट्सएप को दोबारा ओपन करेंगे तब जाके हमारे पास मैसेज रिसीव होगा। सो गाइज, ये जो फीचर है ये इसके लिए भी आप यूज कर में ले सकते हैं। अगर आपको सामने वाले को सिंगल टिक दिखाना है तब तक के लिए, जब तक आपको व्हाट्सएप ओपन नहीं करना है, तो आप इस फीचर का उपयोग कर सकते हैं। फोर्स स्टॉप के दौरान आपका जो व्हाट्सएप है वो स्टॉप रहता है। उसके बाद गाइज आप यहाँ पर देखेंगे स्टोरेज यूसेज सेटिंग है, इसे ओपन करने के बाद आप यहाँ पर क्लियर कैच पर टच करेंगे और क्लियर डेटा पर टच करने के बाद अगर आप व्हाट्सएप का कुछ डेटा क्लियर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लेकिन डेटा क्लियर करने की जरूरत उन्हें होती है जिनका डेटा यहाँ से फुल हो जाता है। हमारे पास काफी स्पेस है तो हमें व्हाट्सएप का डेटा क्लीन करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। उसके बाद गाइज आप यहाँ से बैक करेंगे और बैक करने के बाद अपने मोबाइल के होम पेज में आ जाएंगे। लेकिन गाइज अभी भी हमारी जो प्रॉब्लम है वो ठीक नहीं हुई है, आपको और सेटिंग करनी है और मैं आपको बता रहा हूँ क्या क्या आपको करना है। ये तो एक पहला स्टेप था। उसके बाद गाइज आप प्ले स्टोर ओपन करेंगे, यहाँ पर सर्च पर टच करने के बाद व्हाट्सएप सर्च करेंगे और आपको चेक करना है आपके व्हाट्सएप में कोई अपडेट नहीं आया है। तो अगर अपडेट आया है तो अपडेट कर लेना है, क्योंकि अपडेट आने से भी काफी सारी प्रॉब्लम हमारी ठीक हो जाती है। उसके बाद गाइज आपको क्या करना है, आपको अपने फोन को टेम्परेरी रीस्टार्ट करना है, या फिर आप इसे पावर ऑफ करने के बाद 1 या 2 मिनट के लिए ऑफ रखेंगे। उसके बाद गाइज आपको दोबारा ऑन करना है। ऐसा करने से आपके फोन को थोड़ी देर के लिए आराम मिलेगा। अगर आपका प्रोसेस गर्म हो रहा था तो ठंडा होने के बाद आपका जो फोन है काफी स्मूथली वर्क करने लगेगा और आपके व्हाट्सएप पर अगर वॉइस मैसेज की आवाज नहीं आ रही थी तो अब अगर आप देखेंगे आपके वॉइस मैसेज की आवाज भी आने लगेगी। तो गाइज आपने देखा हमारे वॉइस मैसेज की आवाज भी अब आने लगी है। इस तरह गाइज आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।